तो दोस्तों आपको फ्री कॉपीराइट बैकग्राउंड म्यूजिक कहाँ से लेना है, तो सर्च करना है माई इंस्टेंट। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा अनलिमिटेड फ्री कॉपीराइट बैकग्राउंड म्यूजिक साउंड इफेक्ट बहुत सारा ट्रेंडिंग में आप ले सकते हो, जितना चाहे उतना ले सकते हो। मगर लाडले इस म्यूजिक को डाउनलोड करने के लिए उस पर क्लिक करना है, फिर यहाँ पर डाउनलोड MP3 पे क्लिक करके डाउनलोड पे क्लिक करना है, फिर आपका बैकग्राउंड म्यूजिक डाउनलोड हो गया।